हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका कुकिंग कमलेश में। आज मैं आपके लिए एक आयुर्वेदिक काढ़ा लेके आई हूँ जो कि मैंने घर में ही पड़ी हुई चीज़ों से, गरम मसालों से बनाया है। क्योंकि घर के जो मसाले होते हैं हम लोग साबुत भी रखते हैं, पिसे हुए भी रखते हैं, लेकिन इसके लिए मैंने खड़े गरम मसाले इस्तेमाल किए हैं। और मैंने एक अदरक का टुकड़ा लिया था। इन सबको खलबट्टे में पीस के नहीं, इसको हम कूट के कहेंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा साबुत है, मोटा मोटा है। तो हमने कूटा इसको एकदम इमीडिएट कूट के इमीडिएट हमने गर्म पानी में, उबलते गर्म पानी में डाला है। फिर उसके अंदर हमने गुड़ का पाउडर डाला है और हमने इसके अंदर थोड़ी सी हल्दी डाली, क्योंकि हल्दी भी हमारे को बहुत गले के अंदर और कफ कोल्ड के अंदर बहुत रिलीफ देती है। मेरे पास पाउडर था, मैंने पाउडर डाल दिया। अगर आपको कच्ची हल्दी मिल जाए तो वो तो बहुत ही अच्छी होती है, वो भी डाल सकते हैं। और इसको बनाने की हम तैयारी शुरू करते हैं। जिसके लिए हमने कुछ सामान लिया है, मसाले, जो गरम मसाले खड़े होते हैं। ये 1 चम्मच मेरी काली मिर्च है, 1 चम्मच हमारी ये लौंग है। लौंग हमें देखिए फूल वाली लेनी है, बिना फूल की नहीं लेनी है, तभी वो काढ़ा जो है हमारी गले को, कफ और खांसी को राहत देगा। और ये इलायची लिए हमने, हरी इलायची, और ये सिनेमन स्टिक है, और ये है अदरक। ये 2 इंच का टुकड़ा मैंने लिया था, जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। अभी मैं इसको सारे मसाले के साथ खलबट्टे में कूट लूँगी। मोटा मोटा कूटना है हमें, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। चलिए अब हम इसको कूट लेते हैं। इस तरह हमारा सारा जो गरम मसाले हमने खड़े कूटे हैं ये इस तरह हो गए। बस हमें इसी तरह चाहिए। अब ये मेरा पानी उबल चुका है, मैंने रख दिया था उबलने के लिए। जब तक हमने मसाले तैयार किए, पानी हमारा बॉईल हो गया है। अब हम इसके लिए हमने 4 कप पानी लिया है। इसके अंदर हम ये सारे मसाले डाल देंगे। इसको हमें 5 मिनट उबालना है। इसके अंदर हम भर के 1 चम्मच इसके अंदर डालेंगे हल्दी पाउडर। 2 चम्मच मैं इसके अंदर शक्कर डालूंगी, गुड़ वाली। अगर आपके पास गुड़ है तो आप गुड़ साथ डाल सकते हैं, मैं ये शक्कर डालूंगी। हम इसको 5 मिनट तक उबलने देंगे, क्योंकि जो हमारे गरम मसाले हैं खड़े, उनका सबका इसके अंदर अरक जो है वो निकल के आ जाए, तभी हमारा कफ और कोल्ड जो है इससे ठीक होगा। क्योंकि आजकल सर्दी बहुत चल रही है, तो आपके लिए ये काढ़ा बहुत ही कारगर होएगा और आप पिएंगे तो आपको कफ कोल्ड में रिलीफ मिलेगा। गैस को हम मीडियम रखेंगे, क्योंकि इसे हमें 5 मिनट उबालना है, ज़्यादा तेज नहीं करेंगे हम। आप इसका कलर देख सकते हैं। तो देखिए 5 मिनट बाद हम इसको देखते हैं। हमारा सारा जो गरम मसालों का जो टेस्ट है, जो अर्क है हमें चाहिए था, वो इनके अंदर, पानी के अंदर पूरा आ गया है। अब हम अपनी गैस को कर देते हैं बंद और हम इसको छान के आपको दिखाते हैं। और इसको आप गरम गरम ही पिएं, और बेहतर होगा आप सुबह पिएं तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि खाली पेट पिएंगे तो वो ज़्यादा आपको फ़ायदा देगा। क्योंकि आजकल घर घर में खांसी जुकाम हो रहा है, कफ एंड कोल्ड, और सर्दी बहुत पड़ रही है। तो ये जो काढ़ा है आप बनाएंगे और पिएंगे तो आपको बहुत कफ कोल्ड के अंदर हेल्प करेगा। तो चलिए अब हम गैस कर देते हैं बंद। हमारा काढ़ा है तैयार। अब हम इसको छान लेते हैं। ये देखिए मैंने ये काढ़ा सर्दियों के लिए फिर से बनाया है, क्योंकि एक बार मैंने पहले भी आपको एक काढ़ा दिया है, उसमें तेज पत्ता वगैरह डाला था। इसके अंदर मैंने अदरक डाली है और हल्दी, और इसके अंदर थोड़ा शक्कर भी डाली है। आप चाहें तो गुड़ डाल सकते हैं, मेरे पास गुड़ वाली शक्कर थी, मैंने वो डाल दी है। ये जो काढ़ा बनाया है हमने, ये एक आयुर्वेदिक काढ़ा है। ये कफ और खांसी को बहुत एकदम ठीक कर देता है। आप इसे सुबह भी ले सकते हैं और रात को सोते समय भी इसे पी के सो सकते हैं। और इसे आप ऐसा ही पीजिए, इसके ऊपर कोई ठंडा पानी वगैरह नहीं पीजिएगा, तब ये आपको फ़ायदा देगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको जिस तरीके से बनाया है, खड़े गरम मसाले लेके उनको पीस के खलबट्टे में, क्योंकि उनका स्वाद कुछ अलग ही आता है। जब आप हाथ से पीसते हैं और हम मिक्सी में करते हैं तो वो पाउडर सा बन जाता है। ये दरदरे हमने पीसे थे। ये देखिए, ये जो हमारा वेस्ट बचा है, ये वेस्ट नहीं है। आप जब भी इसको चाय बनाएं तो इसको चाय के अंदर डाल के आप इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी अभी काफ़ी माल है। क्योंकि हमारा जो पानी उबला है, हमने 5 मिनट उबाला है, उसके अंदर देखिए आप कितना इसका अरक निकल के आ गया। उसकी स्मेल आप करिए, स्मेल ही बहुत अच्छी आ रही है। तो आप देख सकते हैं कितना फर्स्ट क्लास
और गाढ़ा गाढ़ा है। आप इसको पी के एंजॉय कीजिए, अपनी सर्दी, कफ और कोल्ड को दूर भगाइए, क्योंकि सर्दी बहुत पड़ रही है। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ ये लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।